अस्सलाम वालेकुम टू माय ऑल व्यूवर्स। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो दोस्तों, आज मैं हेड माला पर मौजूद हूँ दोबारा। तो यहाँ पे आपको मैं जो है वो पानी का लेवल यहाँ पे दिखा रहा हूँ कि ये जो है पीछे हेड माला पे जहाँ पे इन्होंने पानी रोका हुआ है, अभी देखें यहाँ पे पानी का लेवल कम नहीं हो रहा है और ये दरा ओपन है। और ये देखें कैसे स्पीड के साथ यहाँ से पानी गुजर रहा है और दरे से आगे देखें आप यहाँ पे कैसे जो है वो पानी तेज़ी के साथ बहता हुआ आगे की तरफ बढ़ता जा रहा है। तो गाइस, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें, लाइक कमेंट और शेयर करना ना भूलें और आइकन के बटन को ऑन कर दें ताकि हमारी हर आने वाली न्यू वीडियो आप तक पहुंच सके। तो अभी हम आपको हेड माला का लाइव नज़ारा करवा रहे हैं। आप अपनी आंखों से देख सकते हैं यहाँ पे कैसे पानी का फ्लो जो है वो है। यहाँ पे प्रेशर है अभी भी काफ़ी पानी का। अगर बात की जाए 3-4 दिन पहले की तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पानी का प्रेशर था। यहाँ पे दरे वो तकरीबन हाफ से ज़्यादा खुले हुए थे, तो यहाँ पे पानी का शोर इतना था कि आपके जो है वो कान दर्द करने लग पड़ते थे, इतना पानी का यहाँ पे शोर था। और पुल पे तो खड़े होने से आपको तो बिल्कुल खौफ आता था। तो अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो नीचे दिए गए लिंक पे क्लिक करें और वो वीडियो जो है वो मैंने अपलोड की हुई है। मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक डाल दिया है, तो आप लिंक पे जाके वीडियो को देख सकते हैं। अगर लिंक पे नहीं जा सकते तो मेरे चैनल को ओपन करके आप वीडियो को पूरा वॉच कर सकते हैं। एक हेड माला की टोटली कवरेज मैंने की हुई है, तो आप उस वीडियो को लाजमी देखिएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।